अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम अस्तगफिरुल्लाह। हाँ जी, क्योंकि सीज़न चेंज हो रहा है, फ्लू कफ़ और ये सारे प्रॉब्लम्स बहुत सारे बच्चों के साथ भी हो रहे हैं, बड़ों के साथ भी हो रहे हैं। और बच्चों को बहुत ज़्यादा दवाइयाँ देना इतनी अच्छी नहीं होता, एंटीबायोटिक्स और ये सब चीज़ों से बचने के लिए। और बल्कि बड़ों को भी इन सब चीज़ों से बहुत ज़्यादा बचना चाहिए। तो घर की अंदर कुछ ऐसी चीज़ें आप लोगों को करनी है, आपके किचन में जो चीज़ें मौजूद हों उनसे अपने आप को आपने इन सब चीज़ों से बचाना है। फ्लू से, नज़ले से, ज़ुकाम से, खांसी से, इन सब चीज़ों से इंशाल्लाह, बलगम से, रेशे से, घर की बनी हुई चीज़ों से इंशाल्लाह हम आपको सिखाएंगे, बताएंगे कि कैसे आप इन सब चीज़ों से बच सकते हैं। सबसे पहली चीज़ तो ये है कि आप गर्म पानी का इस्तेमाल करें, नीम गर्म पानी पिएँ लाज़मी। उसके बाद हम आपको एक रेमेडी बताते हैं, एक ऐसा सिरप बताते हैं जो आपने अपने घर में बनाना है और वो सिरप बहुत आसानी से बन जाएगा। सबसे पहले आपने क्या करना है कि एक आपने ऑरेंज लेना है, ठीक है, एक माल्टा लेना है, उसकी बैक साइड से उसकी आपने काट के ऊपर से बीच में से ये वाइट पार्ट थोड़ा सा निकाल देना है और फिर फ़ोर्क की मदद से आपने अच्छी तरीके से उसका जूस थोड़ा थोड़ा निकाल लेना है, ठीक है। तो इस जूस को निकालने के बाद फिर हमने स्टोव ऑन किया, स्टोव के ऊपर उसको चूल्हे के ऊपर हमने एक ग्रिल रख दिया। फिर उसके अंदर आधा चम्मच हमने काली मिर्चों का पिसा हुआ, काली मिर्चें आधा चम्मच उसके ऊपर डालनी है। आपको पता ही है काली मिर्चें वैसे भी फ्लू के लिए, खांसी के लिए, बलगम के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी होती हैं। तो आपने काली मिर्चें डालनी है, काली मिर्चें डाल के फिर आपने उसके अंदर थोड़ा सी हल्दी डालनी है, पिसी हुई हल्दी डालनी है। हल्दी को अच्छे तरीके से उसके अंदर मिक्स करना है। आपको पता है हल्दी जो है एंटीऑक्सीडेंट है, ये एंटीबायोटिक भी कहलाती है। हल्दी जो होती है, हल्दी बहुत फ़ायदेमंद है। गले में आपके दर्द है, अगर गला दुख रहा है तो थोड़ी सी हल्दी की चुटकी लें आप और हलक के अंदर आप बस उसको लगा लें, थूक निगल लें, वो छोड़ दें। इस तरह से बेहतरीन इलाज है हल्दी। उसके बाद आपने इसके ऊपर 1 चम्मच शहद का डालना है, ठीक है जी। हल्दी डालने के बाद आपने इसके ऊपर 1 चम्मच शहद का भी डालना है और डाल के उसको अच्छे तरीके से आपने मिक्स करना है और आपने उसको चूल्हे पे रख के पकाते रहना है, ठीक है। इन सब चीज़ों को अच्छी तरह बीच में मिक्स करते रहना है, पकाते रहना है। और जब आप उसके अंदर शहद भी डाल लेंगे तो शहद डालने के बाद आपने वही जो काटा था ऊपर से उसका हिस्सा उसको उसके ऊपर कवर कर देना है। आपको पता है कि शहद भी कफ़ के लिए, रेशे के लिए, इन सब चीज़ों के लिए बहुत अच्छा होता है। इसको कवर करके रखने के बाद आपने इसको थोड़ी देर पका के नीचे उतार लेना है। उतारने के बाद आपने अच्छे तरीके से इसका जूस निकाल लेना है। ये सारा का सारा जूस निकाल के इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है। ये बहुत बेहतरीन किस्म का आपका नज़ले का, रेशे का, बलगम का, खांसी का बेहतरीन किस्म का सिरप तैयार हो गया है। इंशाल्लाह पूरी सर्दियाँ आपने यही सिरप इस्तेमाल करना है। बच्चों को पिलाएं, खुद पिएं, बड़े पिएं, जिसको मर्ज़ी दें, बस ये आपने सिरप तैयार करके रखना है और इंशाल्लाह खांसी से, नज़ले से, इन सब चीज़ों से इसी सिरप से बचना है इंशाल्लाह। अल्लाह पाक शिफ़ा अता फ़रमाएँ और अल्लाह पाक हमें दूसरों के लिए आसानियाँ पैदा करने वाला बनाएं। आमीन सुम्मा आमीन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दुआओं में याद रखिएगा। जज़ाकल्लाहु खैर व अहसन जज़ाए फ़िद दारैन।